तो फाइनली दोस्तों पहुंच चुके हैं जोजिला पास। श्रीनगर एक्सप्लोर किया हम लोगों ने, डल लेक पे कैंपिंग की और आज सुबह श्रीनगर से चल के कंटिन्यू फॉर 6 किलोमीटर्स जोजिला पास पहुंच चुके हैं और बढ़ रहे हैं कारगिल की तरफ। बहुत ज़्यादा हवा चल रही है और बहुत ज़्यादा स्टीप चढ़ाई थी। रास्ते में कुछ दिखाने को नहीं था, इसलिए सीधा जोजिला पास पहुंच के लाइव हुए हैं। तो दिखाते हैं आपको जोजिला पास। देखिए खूबसूरत जोजिला पास के नज़ारे, क्या ज़बरदस्त वैली है। बहुत ठंडी हवा चल रही है और चारों तरफ बर्फ के ग्लेशियर हैं। और रुके हैं जोजिला पास पे, देखते हैं कोई आसपास कैंप साइट मिलती है तो करेंगे कैंपिंग, नहीं तो बढ़ेंगे कारगिल की तरफ। और बिल्कुल सामने आई लव जोजिला पास पॉइंट है, दिखाते हैं आप लोगों को। हेड टुवर्ड नेशनल हाईवे 1। तो फाइनली दोस्तों जोजिला पास होते हुए सोनमर्ग क्रॉस करके जोजिला पास और कारगिल के रास्ते में रुक गए हैं। एक बहुत अच्छी लोकेशन मिल गई थी, लेट भी हो गए थे और बहुत ही सुंदर लोकेशन मिल गई है। देखिए ऑलमोस्ट अभी सोनमर्ग के अंदर ही हैं हम। देखिए चारों तरफ सुंदर घाटी, और ये हम लोगों ने अपने कर लिए कैंप सेटअप। बिल्कुल पास में कुछ लोकल्स के टेंट लगे हुए हैं, उनसे परमिशन ले ली हम लोगों ने और वो बोल रहे हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस एक ही दिक्कत है, यहाँ हवा बहुत तेज़ चल रही है, पास ही रिवर भी चल रही है। और यहाँ लगा दिए हमने अपने वॉशरूम सेटअप। सबसे पीछे दिखाता हूँ आपको अपना टोटल सेटअप। यहाँ खोल दी अपनी किचन और अंदर बेड सेटअप लगा हुआ है, बहुत ही बढ़िया। पूरा 6x5 का बेड सेटअप है ये, और किचन सेटअप खुला हुआ है। बस अब डिनर कुक करेंगे। और ये हमने अपने ऑर्गेनाइज़र लगाए हुए हैं, छोटा मोटा सारा सामान इनके अंदर आ जाता है। और इसके बाद अपने डॉक्टर साहब की गाड़ी और टार बांध दी हमने पूरे टेंट की तरह अच्छी तरह से, क्योंकि हवा बहुत तेज़ चल रही है। ये देख सकते हो आप लोग टार को, एक टार उधर बांध दी दीवार की तरह और उस साइड से भी डाउन कर दी। एक्सल साइज़ है टार का, डीकैथलॉन का। और बीच में सिटिंग अरेंजमेंट कर दिया। चल रही है चॉपिंग, करेंगे डिनर कुक। टाइम हो रहा है शाम के 7:30 बजे। कृष्णा और विराट बैठे हैं यहाँ पे। कर दिया अपना वाटर मैनेजमेंट और पूरी तरह से रास्ते ब्लॉक कर दिए हैं। उधर लाइट लगा दी, यहाँ लगा दिया 3% डीकैथलॉन टेंट। मैं और रिंकी टेंट में सो जाएंगे और बच्चे सोएंगे गाड़ी में। और डॉक्टर साहब भी कर रहे हैं अपना स्लीपिंग अरेंजमेंट। तो ये कुछ है हमारा आज का कैंपिंग सेटअप। और बस कुछ ही देर में अभी सनसेट होने वाला है। थोड़ी थोड़ी रोशनी है चारों तरफ। ये पीछे अपने लोकल्स की टेंट लगे हुए हैं, ये लोग रहते हैं, बिल्कुल सेफ़ है। ये देखिए इस तरह से हमने अपना सेटअप किया है। ये एक्सल साइज़ की डीकैथलॉन की टार्प है जो नई लॉन्च हुई है अभी। ये ऐसे डाउन भी हो जाती है और पूरा का पूरा आगे शेल्टर भी आ जाता है। ये टार्प लगाई है नए मॉडल की, और साथ ही अपना उधर वॉल लगा दी है हम लोगों ने। अपनी पुरानी वाली जो डीकैथलॉन की टार्प थी एल साइज़, इसलिए पूरी हवा को ब्लॉक कर रही है ये। और अंदर बिल्कुल कोजी माहौल हो रहा है। ये 360 डिग्री व्यू है अपने सेटअप का। दोनों गाड़ियां लगी हुई हैं एल शेप में और पूरा सेटअप हो रहा है। और देखिए कितनी खूबसूरत स्नो पीक्स माउंटेन्स हैं बिल्कुल सामने, और पूरे बर्फ़ से ढके हुए पहाड़ है। और सामने देखिए ऊपर भी टेंट्स लगे हुए हैं। तो चलिए कुछ ही देर में अंधेरा हो जाएगा, फिर करते हैं लाइट सेटअप और दिखाते हैं आपको रात का प्रोग्राम।
तो हो चुका है दोस्तों अंधेरा, देख सकते हैं पूरी तरफ सनसेट हो गया है। और देखिए स्नो पीक्स माउंटेन सिर्फ चमक रहे हैं, बाकी वैली के अंदर हो गया पूरा अंधेरा। और जगा दिए हम लोगों ने अपने लाइट सेटअप, और यहाँ एक लाइट लगा दी है। और डिनर के लिए कुकर चढ़ा दिया है, बन रहे हैं आलू और न्यूट्री की सब्जी, और कुक करेंगे अभी यहाँ पे अपनी किचन में। और उधर भी लाइट सेटअप ऑन कर दिया, फेरी लाइट लगा दी और एक लाइट बीच में लगा दी। सब लोग बैठे हैं, देखिए कितना बढ़िया कोजी सेटअप है अपना। गुड मॉर्निंग गाइस, उठ चुके हैं। देखा था आपने कल रात को पहुंच गए थे सोनमर्ग और कैंप सेटअप लगाए थे, अंधेरा हो गया था, जल्दी से डिनर कुक किया और सो गए थे खाना खा के। अब उठे हैं, बहुत ही ब्यूटीफुल मॉर्निंग हुई है। दिखाते हैं आपको चारों तरफ का नज़ारा। डॉक्टर साहब बैठे हैं, वैली में धूप का नज़ारा ले रहे हैं और सनराइज़ हो चुका है, बहुत ही खूबसूरत। देखिए वैली में स्नो पीक्स दिख रहे हैं और लोकल्स भी सब उठ जाते हैं, तो सुबह 4 बजे ही उठ जाते हैं। हम लोग थोड़ा सा लेट उठे हैं क्योंकि थक गए थे और सब लोग अपना रूटीन वर्क में लगे हुए हैं। गाड़ी मैंने स्टार्ट कर दी है, इन्वर्टर डाउन हो गया था क्योंकि चार्ज किया नहीं था इतना, सारे इक्विपमेंट चार्ज पे लगाए थे तो डाउन हो गया। अब चार्जिंग पे लगाया, किचन सेटअप ओपन हो गया अपना और बच्चे अभी गाड़ी में ही हैं। दिखाता हूँ गाड़ी का सेटअप आपको। अभी अंदर सोए हुए हैं और ये कुछ अंदर कार का सेटअप है और फ्रंट पे हम लोगों ने अपना फ्रिज वगैरह हमेशा की तरह गाड़ी में आगे ही रहता है, ऑन है, चल रहा है अभी, बहुत बढ़िया। देखिए -5 चल रहा है और बाकी सारी चीज़ें चार्ज पे लगा दी हैं और गाड़ी अपनी स्टार्ट है। ऑल्टरनेटर चार्जर वर्क कर रहा है अपना, दिखाता हूँ आप लोगों को। ये अपना किचन सेटअप बस अभी ओपन करते हैं इसको अच्छी तरह से। और यहाँ अपना टार्प और टेंट में मैं और रिंकी सो गए थे और यहाँ अपना लगा हुआ है इधर इको फ्लो एंड ऑल्टरनेटर चार्जर। देखिए ये ग्रीन लाइट जल रही है, इको फ्लो चार्ज हो रहा है। बस 15 से 20 मिनट में ये फुल चार्ज हो जाएगा। 800 वॉट की स्पीड से चार्ज हो रहा है। इसके बाद गाड़ी बंद करेंगे और जाएंगे अभी यहाँ से पानी भरने के लिए। पास में ही रिवर चल रही है इधर, बहुत अच्छी, साउंड भी आ रहा होगा आपको रिवर का, बहुत अच्छी रिवर चल रही है।
सोनमर्ग में हैं अभी। तो चलिए जल्दी से फ्रेश होते हैं और चाय बनाते हैं, फिर पानी लेके आएंगे, दिखाएंगे आपको रिवर और आज का यहीं पे अपना कैंपिंग। तो दोस्तों हो गई फ्रेश और चल रही है ब्रेकफास्ट की तैयारी और रिंकी और मैम लगे हुए हैं दबा दब चॉपिंग पे नाश्ते की तैयारी में। बनना है ब्रेकफास्ट में पोहा एंड दाल के पराठे। दाल रात की बच गई थी तो उसकी पराठे बना देंगे और बच्चे एंजॉय कर रहे हैं अभी गाड़ी में, सुस्ता रहे हैं और धूप लगी अच्छी खासी वैली में और बहुत ही अच्छा मौसम हो रहा है। और पड़ोस वाले लोकल्स हमारे लिए देसी एग्स और लेके आए हैं लस्सी। बहुत ही हेल्पफुल हैं पड़ोस वाले, ऐसे ही लोग होने चाहिए। बहुत कम लोग होते हैं जो हेल्पफुल होते हैं और बहुत अच्छे लोग हैं ये, हेल्पफुल हैं। पैसे भी नहीं ले रहे, हम लोगों ने मनी भी ऑफ़र की भी इसके बदले आप पैसे ले लीजिए, पर उन्होंने पैसे लिए नहीं। बहुत अच्छे लोग हैं। अगर ऐसे ही लोग मिलते रहें तो हमारी कैंपिंग जो है बहुत ही इंजॉयबल और मेमोरेबल बन जाएगी। तो चलिए करते हैं जल्दी से ब्रेकफास्ट रेडी और मिलते हैं आपको थोड़ी देर में। Cheers. Yes. तो फाइनली दोस्तों ब्रेकफास्ट हो गया और चाय पी रहे हैं। मैम और रिंकी चाय एंजॉय कर रहे हैं और धूप लगी हुई है बहुत अच्छी। और यहाँ पे दिखाते हैं आप लोगों को, लोकल्स बना रहे हैं शेल्टर। कारीगिरी देखिए आप इनकी, हैंडमेड शेल्टर बना रहे हैं खुद से और दिखाते हैं आप लोगों को। बहुत ही सुंदर शेल्टर तैयार कर रहे हैं जो पास में रहते हैं। ये देखिए इनकी यही लाइफ है, बच्चे खेल रहे हैं और ये शेल्टर बने हुए हैं इनके, इन्हीं में रहते हैं। तकरीबन 10 साल हो गए हैं जैसा इन्होंने बताया यहाँ पे रहते हुए हमें। और ये देखिए बहुत ही खूबसूरत शेल्टर तैयार कर रहे हैं हैंडमेड। और अभी इन्होंने इतना रेडी कर भी दिया और शाम तक ये पूरा तैयार कर देंगे अपनी भेड़ बकरियों के लिए। तो चलिए पूरा तैयार होता है तो दिखाते हैं आपको भी कितना सुंदर शेल्टर बना रहे हैं ये लोग। ये लकड़ी कहाँ जीवन है दोस्तों यहाँ का, यही लाइफ है। ऐसे ही बच्चे एंजॉय करते हैं रॉ नेचर के अंदर। और ये लोगों को 10 साल से ऊपर हो गए हैं यहाँ पर रुकते हुए। भेड़ बकरियां चराते हैं और अपना गुजारा करते हैं। सब कुछ नेचर के साथ गिव एंड टेक का रिलेशन है। बहुत ही खूबसूरत वैली में हमारी भी खुशकिस्मती है कि हम लोग यहाँ आए
और इन लोगों के बीच में हमें भी कुछ टाइम बिताने का, समय बिताने का मौका मिला। हम भी बहुत इंजॉय कर रहे हैं। वो दूर देखिए अपने इन्हीं के शेल्टर्स के आगे अपना कैंप सेटअप लगा हुआ है। तो कैसी लगी दोस्तों आपको हमारी ये कैंपिंग, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और आप लोग भी यहाँ पे आ सकते हैं। सोनमर्ग से तकरीबन 10-15 किलोमीटर चलकर ये लोकेशन पड़ेगी। रिवर साइड पे बहुत अच्छा ग्राउंड है। तो ये जो हमारे बिल्कुल पास में शेल्टर्स हैं जिनके पास हम लोग रुके हैं, उनके शेल्टर को देखने के लिए आए हैं। और देखिए कैसी लाइफ ये लोग जीते हैं। बिल्कुल नेचर की आइटम से इन्होंने पूरा बनाया हुआ है, बहुत सुंदर। अंदर देखिए रसोई, और पूरा ठंडा है अंदर, और रुकने का बैठने का विराट बैठा है। तो सब देखने के लिए आए हैं इनका रहने का तरीका। बहुत ही सुंदर तरीके से बनाया हुआ है इन्होंने शेल्टर, बहुत बढ़िया। तो टाइम हो रहा है दोस्तों, दोपहर के 2:30 बज रहे हैं। और थोड़ा सा रेस्ट किया, ब्रेकफास्ट किया, चाय पी ली, और धूप बिल्कुल चली गई है। बारिश की प्रेडिक्शन है पूरी, बादल बन रहे हैं ऊपर काले वैली में, और बहुत ठंडी हवा चल रही है। और देखिए कितनी तेज़ हवा चल रही है ठंडी। तो सब पैक हो गए हैं, गाड़ियाँ भी पैक कर दी हैं, बारिश आ जाए तो सब सामान अंदर कर दिया। और यहाँ पे लगा हुआ है अपना किचन सेटअप, और बैठे हैं, कर रहे हैं लंच की तैयारी। और लंच में बन रहे हैं जीरा राइस, और सब्जी अपने पास रखी है। बहुत तेज़ हवा चल रही है। प्रिपेयर कर रहे हैं जीरा राइस, और आलू न्यूट्री की सब्जी अपने पास पड़ी हुई है, उसका करेंगे लंच। और देखिए वैली में कितना अच्छा मौसम हो रहा है, बहुत ठंडी हवा चल रही है। और करते हैं खाना कुक, और फिर लंच करेंगे और दिखाएंगे आपको आज शाम तक का प्रोग्राम इसी कैंप लोकेशन पे। इसके बाद बढ़ेंगे कारगिल की तरफ। तो बने रहिएगा दोस्तों ब्लॉग में, बहुत ही इंटरेस्टिंग ब्लॉग होने वाले हैं। और बच्चे घुसे हुए हैं टेंट में, शरारत कर रहे हैं क्योंकि हवा बहुत ठंडी है और उनको अंदर कर दिया। तो ये कुछ है अपना कैंपिंग सेटअप। ये है You didn't take out one? नहीं हो आराम से अभी आराम कर। तो फाइनली दोस्तों टाइम हो रहा है 7:30 बजे का, सनसेट हो चुका है, और चारों तरफ वैली में हो गया अंधेरा, और बहुत ही ठंडी हवा अभी भी चल रही है। हम लोग अंदर बैठे रहे, गाड़ी के अंदर लूडो खेली, गेम एंजॉय की, अच्छा 2 घंटे टाइम पास हो गया। और अब कुक कर रहे हैं, सर्दी को देखते हुए ज़्यादा कुछ हैवी बना नहीं रहे। किचन ओपन है अपनी, और अभी कुक कर रहे हैं मैगी। मैगी खाएंगे सब लोग, और थोड़ा जल्दी सो जाएंगे आज, क्योंकि कल यहाँ से पैकअप करके हम लोग निकलेंगे आगे कारगिल की तरफ। देखते हैं वहाँ कोई कैंप साइट मिलती है या होम स्टे लेते हैं। जैसा भी अपडेट होगा आपको बताएंगे। इस ब्लॉग को रखते हैं यहीं तक। तब तक रखिएगा आप अपना ख्याल, खुश रहिएगा, स्वस्थ रहिएगा। फिर मिलेंगे एक नए ब्लॉग में। जय श्री महाकाल।
इधर देखो